आपको हिचकी कभी न कभी तो ज़रूर आई होगी। आपने पानी पिया होगा और आपकी हिचकी बंद हो गई होगी। क्या होगा अगर मैं बोलूँ एक इंसान था जिसने 1 लीटर पानी नहीं, 2 लीटर पानी नहीं बल्कि 10 लीटर पानी पिया, फिर भी उसकी हिचकी कभी बंद नहीं हुई। जी हाँ, आप सही समझ रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ चार्ल्स ओसबॉर्न की। चार्ल्स ओसबॉर्न को हिचकी 1922 से शुरू हुई और 1990 में ख़त्म हुई। ओसबॉर्न को हिचकी तकरीबन 68 साल तक लगातार आती रही, जिससे वह बहुत परेशान भी थे। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।